मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज आपको मैं ये अपना बॉटम माउंटेड रेफ्रिजरेटर उसकी कूलिंग कॉइल को कैसे निकालते हैं, जिसमें नीचे दो पार्टीशन होते हैं, यानी कि बॉटम माउंटेड फ्रीजर बोलते हैं जिसे। तो उसके बारे में मैं अभी बता रहा हूँ आपको, तो आप देख लीजिए एक बार थोड़ा सा। सबसे पहले नीचे वाला स्क्रू खोलना है जो नीचे बॉटम में, ये हमने अलग कर लिया। उसके बाद ये वाला जो स्टेप है आगे का, ये हमें अलग करना है। ओके, उसके बाद ये वाला जो पाइप है हम इसको थोड़ा सा इधर कर लेंगे, ज़्यादा नहीं करना, नहीं तो गैस लीकेज के थोड़ा इशू हो सकता है इसमें। उसके बाद हमारे पास ना ये दो लॉक दिखाई दे रहे हैं राइट हैंड साइड में, ये वाला लॉक और एक वो वाला लॉक। ठीक है, इस वाले लॉक को हम इधर प्रेस करेंगे, जब जरूरत पड़ेगा तभी, और इस वाले को हम प्रेस करेंगे। दोनों लोग एक साथ प्रेस करके ये हमारा पूरा बाहर आ जाएगा पार्टीशन। और उसके बाद सिंपल है, उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे और ये हमारा बाहर आ जाएगा पूरा कंप्लीट। और इसके पीछे हमारा कूलिंग कॉइल है। मेन हमारा ये था कि ये कैसे हटेगा, उसी चीज़ के बारे में आप लोगों को बताना था। थैंक यू।